हर रोज शाम 7 से 9 बजे तक हमारी आवाज खलीज अरब के साहिलों से लेकर काराकोरम और हिंदुकश के पहाड़ों तक हवा के दोष पर सफर करती हुई आपकी समातों में रस घोलती है। ये रेडियो कुवैत है। कुवैत और खलीज अरब के सामीन हमें मीडियम वेव 963 किलोहर्ट्ज़ पर सुन सकते हैं, जबकि कुवैत में FM बैंड में 93.3 मेगाहर्ट्ज़ पर भी सुना जा सकता है। जुनूब मशरक़ी और जनूबी एशिया, बांग्लादेश, भारत और पाकिस्तान के सामीन शॉर्ट वेव 19 मीटर बैंड में 15,540 किलोहर्ट्ज़ पर सुन सकते हैं। रेडियो कुवैत की उर्दू नशियात से हम पेश करते हैं हफ्तावार प्रोग्राम आज के मेहमान। दीनी प्रोग्राम बातें जिनसे जिंदगी संवरती है। इस्लामी आर्ट, मालूमाती प्रोग्राम मालूमात की दुनिया, नामवराने अरब, मशक़े वुस्ता की डायरी, सेहत और जिंदगी, शामे सुखन, आपकी महफिल।